नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है अपने चैनल गवर्नमेंट जॉब्स एम पर। जैसे कि आपको पता है सुप्रीम कोर्ट जेएसए के आंसर की आउट हो चुकी है और अपने पास जेएसए का 21,940 स्टूडेंट्स का डाटा है जो रैंक मित्रा से लिया गया है। जैसे कि हमें पता है अपने पास इस वैकेंसी में टोटल 241 वैकेंसी है। 241 वैकेंसी है। अब जैसे कि मान लो कि सुप्रीम कोर्ट लगभग 20 गुना स्टूडेंट्स को टाइपिंग के लिए बुलाता है, तो एवरेज अगर हम 5,000 स्टूडेंट्स भी माने, लगभग इतने तो कम से कम बुलाएंगे बुलाएंगे। और ये इसमें स्टूडेंट्स की संख्या इंक्रीज भी हो सकती है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बच्चे हैं वो टाइपिंग में ही निकलते हैं। टाइपिंग थोड़ी सी टफ होती है क्योंकि इसमें सीजीएल जितना आसान नहीं आता है, इतना इजी पैसेज वगैरह नहीं आते, थोड़ी सी हार्ड होती है। इसलिए हो सकता है 5,000 की जगह 6,000 या 7-8 हज़ार स्टूडेंट्स को भी बुला लें, लेकिन ये जो है ये सुप्रीम कोर्ट ही तय करेगा। अब हम ये मानते हैं कि स्टूडेंट्स जितने भी बुलाएं, लेकिन हमें अपनी सबसे पहले टाइपिंग पर ध्यान देना होगा, क्योंकि टाइपिंग बहुत से एग्जाम्स के लिए आवश्यक होती है। अब ये जो रैंक मित्रा का डाटा है, इसमें अगर हम देखें तो आप देखोगे कि 120 से ऊपर केवल एक ही स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं और 115 से ऊपर 6। लेकिन जैसे जैसे हम नीचे आएंगे तो ये संख्या गैप जो है ना स्टूडेंट्स का बढ़ता जाएगा। जैसे कि अगर 105 से 104 के बीच में करीबन 500 स्टूडेंट्स हैं लगभग, और फिर अगर 103 और 104 के बीच में देखें तो लगभग ये 700 स्टूडेंट्स हो चुके हैं, और 102 से 103 के बीच लगभग 800 स्टूडेंट्स का गैप है। तो ये जो कंपटीशन है ये लगभग यहीं पर है। जैसे कि हम 95 से लेकर इससे ऊपर मान लीजिएगा आप, और जिन स्टूडेंट्स के अगर नंबर ज़्यादा है और जिनके कम है, लेकिन अगर टाइपिंग में अगर बढ़िया नंबर लेकर आते हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। आपको घबराना नहीं है कि अगर आपके इस एग्ज़ाम में नंबर कम है, आप टाइपिंग में अच्छे अगर करते हैं तो आपका आगे भी हो सकता है। जैसे कि मान लो अगर आपने 51, जैसे कि हम मानते हैं कि 35 से 40 जिसकी WBM की स्पीड है ना, उसे लगभग 25 मार्क्स मिलेंगे। 35 से जिसके 35 से 40 है उसको 25 मार्क्स मिलेंगे। अगर वहीं हम देखें जिसकी स्पीड और ज़्यादा बढ़िया है, जिसकी 51 से 55 है, उसको 40 मिलेंगे। जिसके 56 से 60 है उसको 45 मिलेंगे। तो आप देख रहे हो यहाँ पर अगर आपकी स्पीड बढ़िया है तो ये आपके पास बहुत एक अच्छा अवसर है। और रही बात टाइपिंग की, टाइपिंग कब तक हो सकती है, तो इसमें ज़्यादा समय भी नहीं मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा मानकर चलो 10-15 दिन में आपका रिजल्ट आ सकता है, और उसके आगे ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 दिन में हो सकता है आपकी टाइपिंग हो सकती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 महीना मान लीजिए आप, 1.5 महीने के अंदर आपकी टाइपिंग हो सकती है। तो आपको टाइपिंग जिसके भी स्टूडेंट के पास 95 से अबव नंबर है उसे अभी से प्रैक्टिस करनी चाहिए। अगर हम इसमें ये देखें कि लगभग 95 जो स्टूडेंट्स हैं, 95 मार्क्स से जो स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या यहाँ पर 10,000 है। तो 10,000 भी स्टूडेंट्स बुला सकती है सुप्रीम कोर्ट, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। 97 जो भी बंदा जिसके 97 से अब उसको तो चिंता करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। अगर आपको टाइपिंग पर पूरा ध्यान देना है, और अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो आपके टाइपिंग के नंबर और जो ये एग्ज़ाम के नंबर है ये मिलकर तो आप बिल्कुल बहुत करीब हो इसके। जिस भी स्टूडेंट के 97-98 नंबर आ रहे हैं उसको तो बेफिक्र होकर टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करनी चाहिए, और आप अभी से तैयारी करने लग जाओ।